हाय गाइस, वेलकम टू जूम इनटू फूड। सो आज है संडे और संडे इज़ लाइक बेसिकली अ लेज़ी डे। सो अभी कुछ 3 बजे है और लंच अब तक किया नहीं है बिकॉज ब्रंच किया था, पोहा और चाय। सो अभी डायरेक्ट डिनर करेंगे अराउंड 5:36। और कल सैटरडे था और कल वो पूरा दिन घूमने गए थे और मैं कुछ शूट नहीं कर पाई बिकॉज़ जो सब चीज़ें लेने गए थे ना, उसमें टाइम नहीं मिला शूट करने में। पर मैं दिखाती हूँ कि मैंने क्या क्या लिया है कल। और कल के जो छोटे छोटे जो थोड़े बहुत क्लिप्स हैं वो भी मैं डालती हूँ इधर। अब देखो, मैं सनसेट देखने गई थी लगूना बीच और सनसेट का कुछ टाइम 6:26 था। बट सनसेट के टाइम हम पहुंच नहीं पाए बिकॉज पार्किंग नहीं मिल रहा था। और जो भी मुंबईकर्स है ना, वो लोग ये वीडियो देखेंगे तो इट विल बी सेम फीलिंग लाइक कोलाबा कॉजवे इफ़ यू गाइस हैव बीन देयर। और बट हाई हाई मेंटेनेंस कोलाबा कॉजवे इट वॉज। और अच्छा था, बहुत व्यू अच्छा था। और मेरे थोड़े बहुत कैंडिड फ़ोटोज़ इमेजेस सौमिक ने क्लिक किए, तो वो भी मैं पोस्ट करूँगी। आप एंजॉय करो, फिर मैं आपको बताती हूँ कि आज का क्या प्लान है। सो ये सब चीज़ बेसिकली कॉस्को से ली है। और ये एक पीटा चिप्स है, इसको सालसा या हमस उसके साथ खा सकते हैं, इट्स टू हैवी। सो एक ये लिया है, ये डॉलर ट्री से लिया है। ये मुझे थोड़ा जब कुछ पैकेट ओपन करके रखना रहता है, फॉर एग्जांपल स्टेसीज़ का चिप्सी, तो फिर क्या कि मैं इसमें पैक करके रख सकती हूँ। दिस इज़ स्पार्कलिंग वाटर, दिस इज़ फ्रॉम कॉस्को। देन दिस आर गोल्डन पोटैटोज अगेन फ्रॉम कॉस्को। देन दिस इज़ गाइज, ये वाला डील तो बहुत सुपर मिला है। कैल्विन क्लेन का किंग साइज़ का बेडशीट मिला है। इसमें देखो क्या क्या है, एक 4 पीस किंग साइज शीट सेट। इट्स 1 फ्लैट शीट, 1 फिटेड शीट एंड 2 पिलो, और ये पूरा कॉटन का है। तो ये स्टील डील में था। और गाइज इसमें हुआ क्या मालूम है, ये कुछ है, एक सेकेंड मैं आपको पूरा निकाल के दिखाती हूँ। ये कुछ है $11 का। तो वी वर लाइक कि वी शुड बाय और नॉट, विल जस्ट कंफर्म बिकॉज जनरली इतना सब शीट पूरा आता नहीं है $11 में। बट द मेन थिंग इज़ वी गॉट इट फॉर $1 लेस। यस। सो एक ये लिया है, आई होप सो अभी ये आ जाए बेड पे, किंग साइज़। देन वी हैव टेकन शुगर। तो बड़ा शुगर का पैकेट ले लिया। अभी ये 2-3 महीने से थोड़ा ज़्यादा चलना चाहिए। एंड दिस वन इज़ वर्थ वर्थ वर्थ। सो आई हैव टेकन दिस स्केचर्स का शूज़ एंड इट्स वॉज अ वर्थ डील। सेम है, इधर का सेम है बट अंदर कलर इज़ डिफरेंट। वन इज़ ब्लैक एंड वन इज़ वाइट। And it was a steal deal again. It was for 5, so I got it at a very nice price. और थोड़ी बहुत चीज़ें और डॉलर ट्री से लिए। दिस इज़ एन ऑर्गेनाइज़र सेट। सो इट्स एन स्टोरेज कंटेनर, बेसिकली एन ऑर्गेनाइज़र। और ये कुछ एक नया लिया है, चटपटा। ये तो बेक्ड पफ्स है एंड दिस आर सेम लाइक यू कैन से चीज़ कॉर्न बॉल्स, नो चीज़ कॉर्न बॉल्स, चीज़ बॉल्स, या नॉट चीज़ कॉर्न बॉल्स, इट्स चीज़ बॉल्स। तो उसका है ये। और ये एलपिनो cheddar। ये आई टुक इज दिस फिल्टर्ड वाटर का जग। सो बेसिकली दिस वाटर कैन बी यूज फॉर कुकिंग। डायरेक्टली टैप से यूज़ करने से बेटर है कि फ़िल्टर हो जाता है ये वाटर। सो ये इधर से पूरा पानी भरने का, एंड दिस इज़ द वाइट वन यू कैन सी इज़ द फिल्टर। सो ये वाटर मैं भी कुकिंग में यूज़ कर सकती हूँ। पीने का पानी अलग है, ये कुकिंग के लिए है। कॉस्को से एक और चीज़ ली है, बनानास। Took this plain yogurt from Costco and this green grapes also.
Samek. फिर बीच आने के बाद हमने कुछ टाकोस और नाचोस डिनर के लिए खाया और फिर हम लोग ने मूवी देखा गंगाजल मूवी और 2 बज गए सोते सोते एंड ब्रेकफास्ट करने के बाद अभी जस्ट शावर लेके आई हूँ मैं। और आज का अभी का प्लान ऐसा है कि वॉलमार्ट से एक चीज़ ऑर्डर की थी, देखो वो क्या है। सो वॉलमार्ट से ये चीज़ ऑर्डर की थी, इट्स अ मल्टीपर्पज़ ड्रॉवर कार्ट 3 लेयर। और जैसे ही मैंने पार्सल ओपन किया ना तो ये डैमेज था, तो इसको आज रिटर्न करने जाते हैं, फिर ये नेक्स्ट वीक तक डिले होता जाएगा। और उसके बाद मेरे को थोड़ी बहुत ग्रॉसरी की आइटम्स मुझे थोड़ा ग्रॉसरी का आइटम्स लेना है फ्रॉम वॉलमार्ट, तो मैंने लिस्ट बना के रखा है। ओवर द वीक जो भी सामान चाहिए रहता है वो मैं लिख के रखती हूँ। आई हैव द हैबिट ऑफ राइटिंग इट डाउन सो दैट आई डोंट फॉरगेट। आज का लिस्ट बहुत छोटा है, जस्ट दिस थिंग्स। और इसमें से मैंडेटरी सॉल्ट, टूथपेस्ट और कोरिएंडर और स्वीट पोटैटोज़ है। बाकी सब नहीं मिलेगा चल जाएगा। The grocery is done. सेव पूरी एंड आलू सुक्का पूरी।